1v4 करने वाला हूँ, देखना पूरा कड़क सा। वॉइस ओवर तो अपना वैसे ही होता, भाई साहब भड़कता। और सुनाओ क्या चल रहा, गेम तो चलती रहेगी भाई। एनिमी मुझको बोले जबर, थोड़ा हम पे तरस खा। करूँगा थोड़ा होल्ड, जो भी आया होगा बोल्ड। झगड़ा करने आया लोल, दिया गेंद को इसकी खोल। मेरे नेड ने किया झोल, एनिमी था वो गोल मोल। तुमको मजा आया तो सब्सक्राइब कर दे भाई।